मिस्टर बहादुर जी, आपका कॉल मिस हो जाएगा। प्लीज आप कॉल रिसीव कर लीजिए। जहाँ पे होंगे बहादुर जी, आप प्लीज एक मिनट समय जल्दी निकाल कर बहन से बात कर लीजिए। जहाँ पे होंगे बहादुर जी, आपका बहन बहुत देर से आपको कॉल कर रहे हैं। आप जाकर एक मिनट समय निकालिए और बहन से बात कर लीजिए। किसी अर्जेंट कॉल होगा बहादुर जी। जाकर आप बहन से जल्दी कॉल रिसीव कर लीजिए, बहुत देर आपको हो जा रहा है। प्लीज